एक बार फिर से हमारे जो बच्चे हैं, पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, क्या नाम पड़ेगा? प्रियांश सिंह। प्रियांश सिंह, कितने में पढ़ते हैं आप? क्लास 5th। किसको देखने के लिए आए हैं? उमा शंकर जी कैसे थे वो? बहुत अच्छे थे। उनसे क्या सीखा आपने? उमा शंकर सिंह विधायक जी से आपने क्या सीखा? हमें लोगों की मदद करनी चाहिए। कैसी मदद? कैसी मदद करेंगे? अगर कोई चोरी कर रहा है तो उसकी मदद कर देंगे? नहीं, हाँ। अच्छी मदद करनी चाहिए। कैसी मदद? जैसे रोड बनवाना, हाँ। घर बनवाना, जो गरीब है उनकी सहायता करना, ऐसी मदद। किसी बहन बेटी की शादी नहीं हो रही है, उनकी शादी करवाना। अगर मान लो बेटा आप उनकी जगह पे अगर रहते तो क्या क्या करोगे? उनसे भी बढ़कर करोगे कि उनसे कम ही करोगे, या लूटपाट करोगे? लूटपाट तो नहीं करूंगा। पक्का? इतने लोगों के बीच में बोल रहे हो लूटपाट नहीं करोगे? अरे बहुत से लोग तो विधायक बन जाते हैं, अधिकारी बन जाते हैं, तो लूटपाट में लगते हैं, और तुम कह रहे हो लूटपाट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करोगे, वजह बताओ। कि मैं समाज की सेवा करना चाहता हूँ। अच्छा, अगर समाज की सेवा करेंगे तो अगर जिस दिन जनाजा उठेगा ऐसे ही लोग लाइन लगाकर तुम्हें खोजने के लिए आएंगे, है ना? हाँ। कुछ संदेश देना चाहोगे जो आगे तुम्हारी युवा पीढ़ी आएगी, जो तुम्हारे भाई डीएम आईएएस पीसीएस बनेंगे, विधायक बनेंगे, कुछ संदेश देना चाहोगे? अच्छा काम करना है, ठीक है बेटा। क्या नाम पड़ेगा? आयुष वर्मा। कहाँ के रहने वाले हैं? हजौली कस्बा। सांसद जी, विधायक जी से आपने क्या क्या सीखा? मैं उनसे सीखा कि वो गरीबों की मसीहत है, और वो जैसे कि बलिया के सबसे मस्त बढ़िया विधायक थे। उनसे हम लोग ने सीखा कि वो इतने अच्छे हैं कि वो सबकी दुखी करते हैं, उसीलिए उनको देखने के लिए इतनी भीड़ जमा हुई है। हम भी चाहते हैं कि उनके जैसा बने। क्या नाम पड़ेगा बेटा? अमृत सौरभ। हाँ, क्या सीखा आपने विधायक जी से? हमने सीखा कि वो गरीबों के मसीहा थे और उन्होंने गरीबों की मदद की, और हजौली में बहुत जगह ने बहुत सारी शादियां भी उनने कराई हैं। बेटा इधर आ जाइए। क्या नाम पड़ेगा? नव्या गुप्ता। किसको देखने के लिए आई हैं? विधायक जी को। क्या सीखा आपने उनसे? बहुत कुछ सीखा है उनसे हमने। क्या क्या सीखा? वो देश की बहुत रक्षा करते हैं। वो बलिया जिले के बहुत बढ़िया मंत्री थे, अच्छे थे। उनसे मतलब जैसे जो वो थे उनके लिए लाइन लगी है, और उनके लिए हम लोग आए हैं देखने के लिए उनको। तो बहुत से विधायक सांसद तो बनते हैं तो लूट घसोट में लगते हैं। अगर मान लो तुम बन जाती हो कभी सांसद विधायक तो क्या करोगी? हम देश की रक्षा करेंगे सर। देश की रक्षा करोगी? चलिए, बहुत अच्छी बात। एक बार फिर से मैं दूरों दूरों तक इस दृश्य को दिखाना चाहूंगा। ये युवा है, ये बच्चे हैं, पढ़ लिख कर आईएएस पीसीएस डीएम विधायक सांसद मंत्री नेता बनेंगे। अगर बच्चे ही देश के भविष्य हैं, अगर उनसे कुछ सीखते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी, गौरवान्वित होगा, देश का नाम ऊंचा होगा। दीजिए इजाजत, एक बलिया बागी का शेर चला गया। आप क्या कहना चाहेंगे इस वीडियो पे? आपकी इस पे क्या राय है? बहुत बहुत शुभकामना। दीजिए इजाजत, धन्यवाद।